हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नरसिंह और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल NK इलेक्ट्रिकल 440 में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे टू वे स्विच की वायरिंग कैसे किया जाता है। दोस्तों देखिए दोस्तों, ये है दोस्तों वन वे स्विच। वन वे स्विच में दोस्तों 2 पॉइंट होता है और टू वे स्विच में दोस्तों पीछे से 3 पॉइंट होता है। दोस्तों देखिए दोस्तों, इससे हम 2 तरीके से वायरिंग कर सकते हैं। दोस्तों पहला तरीका दोस्तों आपको मैं डायग्राम पे समझा दूंगा दोस्तों, और बाद में इसका प्रैक्टिकल वीडियो एक हम आगे लेके आएंगे। दोस्तों देखिए दोस्तों, सबसे पहले फेस का कनेक्शन करते हैं। दोस्तों ये फेस हो गया। दोस्तों ये न्यूट्रल हो गया। दोस्तों सबसे पहले फेस का वायर को स्विच की ऊपर वाले पॉइंट में जॉइन कर देंगे दोस्तों, और न्यूट्रल को नीचे वाले पॉइंट में जॉइन कर देंगे दोस्तों, और फेस को ऊपर दूसरे वाले स्विच में पहुंचा देना है दोस्तों। न्यूट्रल को नीचे से नीचे दूसरे वाले में पहुंचाएंगे दोस्तों, और बल्ब का दोनों पॉइंट में एक को पहला स्विच के बीच में जोड़ देंगे दोस्तों, और दूसरे पॉइंट को दूसरे वाले स्विच के बीच में जोड़ देंगे दोस्तों इससे होता है दोस्तों, पहला स्विच है जब ऑन करेंगे दोस्तों बल्ब ऑन होगा दोस्तों, और दूसरे से आप बंद कर सकते हैं, या दूसरे से ऑन करके दोस्तों पहले स्विच से बल्ब ऑफ आप कर सकते हैं। दोस्तों